फंगस क्या चीज़ है और कैसे बनती है, और चूज़े को इसका क्या नुकसान है और किस हद तक चूज़े को ये डैमेज करती है, जानिए। लॉन्ग वीडियो माय यूट्यूब चैनल इजाज़ पोल्ट्री ऑफिशियल ओपन कीजिए और लॉन्ग वीडियो विजिट कीजिए। कोई फंगस नहीं है, जोड़ा चूज़ा खा के अन्ना भी हो जाता है, तो कलेजी कम करना छड़ जाने।